कैसा है बाजार धनतेरस का? बहुत हर एक साल से पहली बार सबसे खराब जा रहा है। बारिश की वजह से पूरा आपका पूरा बाजार का मजा ही खराब हो गया। इसलिए अभी तो समझिए कि भगवान भरोसे है, बारिश अभी बंद हो जाएगा तो अभी शाम तक में कस्टमर बाहर आएंगे। कैसा है बाजार में? बारिश की क्या बारिश के कारण मतलब पूरा मार्केट ठंडा हो गया। मतलब बहुत ही कम है पहले के, बहुत कम। आप तो देख ही रहे हैं कि 2 दिन से लगातार बारिश, 3 दिन से बारिश हो रही है, जिससे बारिश के कारण तो या तो कस्टमर या ग्राहक बाहर निकल ही नहीं पाए हैं और दुकानदारों में काफ़ी निराशजनक है। और हर साल जो एक आस होती है धनतेरस में, आज कहीं ना कहीं सभी दुकानदार एक निराशजनक में है और बाज़ार की स्थिति बहुत ही ख़राब है। और हम अगर थोड़ी बारिश, अभी दोपहर 3 बज चुके हैं, अगर थोड़ी बारिश छूटती है या फिर इसके बाद बाज़ार अगर चलती है तो कहीं ना कोई दुकानदार को जो अपना खरीद बिक्री किए हैं कोई ना कहीं उनको कुछ भी फायदा हो, तो इस धनतेरस में कुछ लाभ हो। वरना इस धनतेरस तो दुकानदार के लिए बहुत ही